नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ अगर आपके पास Oppo F27 5G मोबाइल है दोस्तों, उसमें आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो या फिर कोई सॉन्ग लगाना चाहते हो तो कैसे लगाएंगे। आपको सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे, रिंगटोन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको क्लासिक थीम्स पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद जो भी आपको रिंगटोन पसंद आए वो लगा सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं और यहाँ से ये लग जाएगी। और यहाँ पे वन दिस डिवाइस पे क्लिक करके अगर आपकी गैलरी में सॉन्ग पड़े हुए हैं तो उनको भी यहाँ से लगा सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।